दोस्तों अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार और सत श्री अकाल। इस्तकबाल है आप लोगों का गरीब नवाज चैनल में। दोस्तों आज हम बात करेंगे अस्थमा की प्रॉब्लम को लेके, जो एक बहुत बड़ी समस्या जो है पूरे मुल्क में जो है आजकल बन चुकी है। मैं आपको इसके बारे में तफसील से थोड़ी जानकारी दूंगा, आपको पता चल जाएगा कि ये आजकल कितनी बड़ी समस्या जो है वो बनती जा रही है। और जो दवाइयाँ हम आज आपके लिए लेकर आए हैं, आपको अस्थमा या श्वास संबंधी कोई भी अगर परेशानी और कितनी भी बड़ी परेशानी या कितनी भी पुरानी परेशानी होगी तो इंशाल्लाह आपको आराम ज़रूर होगा। इन दवाइयों के जो फ़ायदे हैं वो मैं आपको पहले बता देता हूँ। सबसे पहले, अगर आपको पुल्मोनरी रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम यानी श्वास संबंधी कोई भी समस्या है तो इन दवाइयों से आपको फ़र्क पड़ेगा। आपको अगर पॉल्यूशन से रिलेटेड कोई भी एलर्जी है, अगर आपको रात को सोते वक्त जो है कफ की प्रॉब्लम हो जाती है, रात को बार बार उठ के आपको खांसी अगर आती है तो इस दवाई से आराम होगा। आपको सूखी या गीली खांसी हमेशा बनी रहती है, आपको कुछ भी ठंडा खाने से अगर खांसी बनती है तो आपको आराम हो जाएगा। आपकी छाती में अगर कंजेशन हो चुका है, अगर आपके फेफड़ों में सूजन आ गई है, नलों में सूजन आ गई है तो इंशाल्लाह उसमें भी आपको आराम होगा। अगर आपको अस्थमा की वजह से, आपको कफ की वजह से सांस फूलता है, कुछ भी काम करते हुए, आपको सीढ़ी चढ़ते हुए भी अगर आपका सांस फूलता है तो आपको आराम होगा। अगर आप इतने परेशान हो चुके हैं, इस लेवल पे आ चुके हैं कि डॉक्टर्स ने आपको अस्थमा के पंप्स रिकमेंड कर दिए हैं और आप यूज कर रहे हैं तो भी आपको आराम हो जाएगा। आपको अगर ये हेरेडिटरी प्रॉब्लम है, अनुवांशिक प्रॉब्लम है या फिर जन्म से आपको प्रॉब्लम है तो भी आपको आराम हो जाएगा। आपको अगर ऑक्सीजन की प्रॉब्लम होती है, सांस लेते वक्त आपको पूरी ऑक्सीजन नहीं मिल पाती तो भी आपको फायदा पहुंचेगा। ये दवाइयां आपकी छाती में पुराने से पुराने जमे हुए बलगम को बाहर निकाल देगी और इसके साथ साथ जो है आपकी फेफड़ों में नई ताकत जो है वो देगी और दोबारा से प्रॉब्लम जल्दी से होने भी नहीं देगी। आपको सिर्फ इस दवाई का सेवन 3 महीने लगातार करना है और फर्क आपके सामने होगा। 3 महीने दवा का सेवन करने के बाद आप सिर्फ 2 मिनट तक लंबी सांस लगातार लीजिए और छोड़िएगा। आपको खुद ही पता चल जाएगा कि किसी भी तरह का कंजेशन, किसी तरह का अवरोध जो है अब नहीं बचा है। आप इत्मीनान से लंबी सांस लेने पे आपको लग जाएगा कि आपके फेफड़े एकदम क्लीन हो चुके हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम शुरू करते हैं हमारी पहली दवा के बारे में, जो कि है वरदान कंपनी की श्वास कल्प। ये आप देख सकते हैं, ये सबसे पहली दवा से हम शुरुआत कर रहे हैं। अब इसका इंडिकेशन मैं आपको दिखाता हूं। इंडिकेशन का मतलब है ये जो मैंने आपको प्रॉब्लम्स बताई वो सारी की सारी प्रॉब्लम्स आप देख सकते हैं इसमें लिखा हुआ है। ठीक है जी, ये मैं आपको पहले बता चुका हूं। अब हम इसके सीधा फार्मूले के ऊपर आ जाते हैं। ठीक है ना, जानकारी मैंने आपको दे दी है। फार्मूले में आप देखिए, इसके अंदर डला हुआ है वसा पत्र है, यष्टि मधु है, दशमूल है, सौंठ है, सौंफ है, तालिश पत्र है, तेज पत्ता है, बहेरा है, नाग केसर है, दालचीनी है, नेत्रबाला है, इलायची है, जायफल है, कपूर है, सोडियम और थोड़ी चीनी है। और ये माजून होता है। ये माजून मतलब ये अवले होता है, चटनी होती है, च्यवनप्राश होता है ये। अब इसकी जो डोसेज है वो रहेगी 1 चम्मच आपको 2 से 3 बार दिन में लेना है और 1 कप गर्म पानी में मिला के आपको इसे लेना है। मैं आपको ये भी दिखा देता हूं कि बोतल अंदर से कैसी है, वो भी हम आपको इसे खोल के दिखा देते हैं। तो आप देख सकते हैं, तो ये आप देख सकते हैं इस तरह की ये बोतल होती है और इसकी जो कॉस्ट है वो 250 रुपये जो है वो 250 ग्राम जो है वो लगभग 180 रुपये की ये आती है। तो दोस्तों ये थी हमारी पहली दवा की जानकारी। अब चलिए हम चलते हैं अपनी दूसरी दवा के ऊपर। ये जो हमारी दूसरी दवा है ये है महर्षि आयुर्वेद की अस्थोमैप के नाम से। महर्षि आयुर्वेद आज की नहीं, 100 साल पुरानी कंपनीज में से एक है। जैसे बैद्यनाथ, हमदर्द, जितनी पुरानी कंपनियां हैं उतनी ही महर्षि आयुर्वेद पुरानी कंपनी है। ये 100 टैबलेट्स की डिब्बी आती है 250 रुपये की। अब इसका इंडिकेशन मैं आपको दिखाता हूं। जो जो परेशानियां मैंने आपको बताई वो सारी परेशानियां यहां पर डिटेल में दे रखी हैं, आप देख सकते हैं।
जो भी श्वास संबंधी समस्या है, अस्थमा की जो प्रॉब्लम है, वो सारा का सारा जिक्र इसके अंदर कर रखा है। पुरानी अगर प्रॉब्लम है तो भी ठीक हो जाएगी। आपको कफ है, एलर्जिक अस्थमा है, राइटिस जो होता है वो भी होता है, एलर्जिक वाली प्रॉब्लम होती है, और आपके फेफड़ों में जो है वो शक्ति प्रदान करेगा। इसकी जो डोसेज है वो रहेगी 2 टैबलेट 3 बार, सुबह, दोपहर और रात को आपको लेना है गर्म पानी के साथ। तो आप ऐसा कर सकते हैं, जो गर्म पानी के साथ आप श्वासकल्प ले रहे हैं उसी गर्म पानी के साथ आप इसको भी ले सकते हैं, अलग से लेने की आपको जरूरत नहीं है। इसका जो फार्मूला है वो मैं आपको बता देता हूं। इसके फार्मूले में जो है वो है तालीस पत्र, काली मिर्च, शुंठी जिसे हम अदरक भी कहते हैं, छोटी पीपली, इलायची, दालचीनी, सोमलता, अडूसा, कूट, मिश्री, यष्टि मधु और वांचलोचन। ये जो एक टैबलेट होती है ये 500 mg की होती है। और आपने देख लिया कि जो दोनों फार्मूले, जो दोनों दवाइयों के मैंने फार्मूले आपको बताए हैं, ये दोनों अलग हैं, तभी इनका काम जो है वो बेहतरीन होगा। अब हम चलते हैं अपनी तीसरी दवा की तरफ। तीसरी और आखिरी दवा ये है बैद्यनाथ कंपनी की, जिसे 64 पहरी पीपल के नाम से जाना जाता है। ये छोटी पीपली से बनी हुई होती है और ये इतनी बेहतरीन काम करती है। इसकी जो बनाने की विधि होती है, इस पीपली को लगभग 8 दिन तक लगातार 192 घंटे तक लगातार इसकी कुटाई होती है, और उसके बाद इसका जो रस निकलता है उस रस से इसको तैयार किया जाता है। मतलब ये डायरेक्टली पीपली से नहीं बनती, पीपली की घुटाई के बाद जो उसका रस बनता है उससे ये बनती है। तो ये बहुत ज्यादा फिल्टर्ड मेडिसिन होती हैं, और ये इतनी पुरानी मेडिसिन है बैद्यनाथ की। दोबारा से ये 100 साल पुरानी दवा है और इसका रिजल्ट बहुत बेहतरीन है। इसको जो है आपने लेना है 1/3 चम्मच जो है आप उसी गुनगुने पानी के साथ, जो आपकी पहली दवाई है जैसे आपने ली थी वैसे आपने लेना है, और आप चाहे तो इसे शहद के साथ भी ले सकते हैं। अभी अंदर से कैसी है वो भी मैं आपको दिखा देता हूं, एक बार आप देख सकते हैं। इस तरह की एक कांच की बोतल होती है, सील पैक ये, और चाकू से आप ये ऊपर की जो सील है इसकी खोल सकते हैं, और अंदर इसके इंफॉर्मेशन बुकलेट निकलती है, वो भी मैं आपको दिखा देता हूं। ये सिर्फ खांसी जुकाम इन सब में नहीं, बल्कि इसके साथ साथ बहुत सी प्रॉब्लम्स, चाहे बुखार की प्रॉब्लम चल रही हो, आपको इनडाइजेशन की प्रॉब्लम चल रही हो, इस तरह की जितनी भी समस्याएं होगी उनसे भी इंशाल्लाह आपको निजात मिल जाएगी। तो आप ये देख सकते हैं इस कागज में और भी बहुत सारी बीमारियां लिखी हैं श्वास के साथ साथ, जिनमें आपको इससे आराम होगा। तो दोस्तों ये थी हमारी आज की जानकारी। रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम, श्वास संबंधी समस्याएं या फिर अस्थमा से रिलेटेड जितनी भी परेशानियां हैं, सबको ठीक करने के लिए, सबसे निजात दिलाने के लिए ये तीनों दवाइयां बहुत बेहतरीन काम करेंगी। ये तीनों दवाइयां आप मार्केट में किसी भी पुरानी आयुर्वेदिक या यूनानी दुकान से ले सकते हैं, क्योंकि ये जो कंपनियां मैंने आपको बताई सारी पुरानी कंपनियां हैं, चाहे महर्षि आयुर्वेद हो, चाहे बैद्यनाथ हो, सभी पुरानी कंपनियां हैं ये। तो आपको आराम से जो है ये मेडिसिन मिल जाएंगी। फिर भी अगर कोई परेशानी हो तो नीचे बुकिंग का लिंक दिया गया है। और दोस्तों अगर ये आपको जानकारी हमारी आज की पसंद आई हो तो अपने दोस्तों के साथ, रिश्तेदारों के साथ, या जिस भी व्यक्ति को इस तरह की समस्या है उसके साथ आप शेयर कर सकते हैं, वीडियो को लाइक कर सकते हैं। अभी के लिए खुदा हाफिज, शपथ है।